अगर आपने ये गलती की तो ऑयल टैंकर आपकी जान भी ले सकता है, क्योंकि ऑयल टैंकर अंदर से खाली नहीं बल्कि कुछ ऐसा दिखता है। दरअसल ट्रक के चलने पर उसमें भरे लिक्विड की जोरदार लहरें उठती हैं, जो आसानी से ट्रक को उल्टा सकती हैं अगर उन्हें रोका ना गया तो। इसीलिए इन पार्टीशंस को बनाया जाता है जो वेव्स की स्ट्रेंथ को कम कर देते हैं, लेकिन ये सिर्फ आगे और पीछे उठने वाली लहरों के लिए ही काम करता है, ना कि साइड्स की तरफ। इसीलिए टर्न करते वक्त टैंकर के उलटने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई रहते हैं।